ये पंजाबी सूट है, सिल्क का 4 मीटर कपड़ा था। ये मैंने अपने हाथों से सिल्क के कढ़ाई की है, मोती वर्क है, बहुत ही इजी है ये। देखिए, ये हमारा पेंट काट सलवार का है। यहाँ से सेम सलवार वैसी ही होती है जैसे पेंट होती है, चुन्नट डल के। बस इसके जो कुंदे होते हैं, ये वाले जोड़ होता है, वो थोड़ा ऊंचाई पे होता है, यहाँ से यहाँ तक। बाकी सिंपल सलवार होती है। ये रहा बाकी कुर्ता, पंजाबी कुर्ता, पंजाबी स्टाइल से। अगर किसी को ये मोती वर्क सीखना है तो मुझे कमेंट्स करें, मैं उसको सिखाऊंगी। बस गले की ही तुरपाई रह गई है, वो मैं एक हाथ से कैमरा पकड़ा है तो दूसरे हाथ से नहीं दिखा सकती। बाकी मैंने इसके साइड से पल्लू में इस तरह लाइनिंग लगा के कॉटन की इसको फोल्ड किया है, तुरपाई की हुई है। ये पूरा रेडी हो जाएगा, फिर मैं इसकी पूरी लुक बताऊंगी आपको पहनकर। थैंक यू गाइज़।